अबे भाई, वे कहाँ जा रहा है? अबे भाई डॉक्टर के पास जा रहा हूँ खांसी की दवाई लेने। अबे चल, एक घूंट मार ले आके, तेरी खांसी खत्म हो जाएगी। अबे हट साले, इससे खांसी खत्म हो जाएगी? इससे ही खांसी खत्म हो जाती तो सब दारू ही न पीते। बक। अरे डॉक्टर साहब, दवाई दे दो, खांसी हो रही है। ये ले भाई सिरप, इससे तेरी खांसी चली जाएगी। डॉक्टर कितने रुपए का है जी सिरप? 400 रुपए का है भाई। ये ले भाई, इसमें भी कर दे 1 गिलास। अबे साले, तू तो डॉक्टर के पास गया था दवाई लेने। भाई डॉक्टर नहीं आया आज।